بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته او كما قال عليه الصلاة والسلام بہت ہی خوشی کی بات ہے اور ہم لوگ بہت زیادہ آپ لوگوں کے شکر گزار ہیں کہ ایسے وقت میں کہ جس وقت اکثر و بیشتر ہم مشغول ہوتے ہیں ایسے وقت میں آپ لوگوں نے اپنے وقت کو فارغ کیا اور ہماری ایک مختصر سی نوٹس پر آپ حضرات یہاں تشریف لائیں یقیناً آپ کا آنا یہ ایک بار مقصد ہے چونکہ آپ اپنے بچوں کے خود ذمہ دار ہیں اور ادارہ اور والدین اور بچے یہ تینوں چیزیں مل کر یعنی تینوں عنصر مل کر جب کام کریں گے صحیح طریقے سے تو ہی وہ رزلٹ حاصل ہوگا جو ہم چاہتے ہیں. الحمدللہ بعض حضرات ایسے ہیں یہاں پہ کہ جن کے بچے ہمارے ساتھ ڈیڑھ دو سال سے جڑے ہوئے ہیں, بعض حضرات وہ ہیں کہ جو ابھی مختصراً ابھی چند مہینوں سے ہمارے ساتھ جڑے ہیں, اور بعض حضرات وہ ہیں جو بالکل ہی ابھی ابھی فوراً ان سے ملاقات ہوئی ہے اور ان کے بچوں کا داخلہ ہوا ہے. تو ان تمام حضرات کو ہم لوگوں نے سوچا کہ جب چونکہ رزلٹ کا موقع ہے اور کس طریقے کی نظام تعلیم ہم لے کر چل رہے ہیں, مدارس میں عموماً یہ ہوتا ہے کہ اس میں باتیں واضح نہیں ہوتی کہ کیا نصاب ہوگا, کس طریقے سے پڑھایا جائے گا, کیا مقصد ہے, کیوں ہم یہ چیزیں کر رہے ہیں, یا پھر ہم اپنے بچوں کو کہاں دیکھنا چاہتے ہیں, کیا ان کے لیے ٹارگیٹ ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھنا ہے اور اس میں ادارے کی کیا ذمہ داری ہے اور ادارہ کیا کر رہا ہے, ساتھ ہی ساتھ والدین کی کیا ذمہ داری ہے, ان کو کیا کرنا چاہیے. آواز صاف ہے, واضح ہو رہی ہے یا کچھ ڈسٹرب ہے, ہٹا دیں اس کو. ادارے کی کیا ذمہ داری ہے اور ادارہ کیا خدمات انجام دے رہا ہے, ساتھ ہی ساتھ بچوں سے کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں, یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے آنا ضروری ہے. چونکہ جب فوکس ہو اور پالیسی کلیئر ہو اور پتہ ہو کہ ہم کہاں جا رہے ہیں تو ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہم کس ٹرین سے سفر کریں, کہاں اترنا ہے کہاں نہیں اترنا ہے, اس کے اعتبار سے تیاری کیا کرنی ہے, حفاظتی جو اقدامات ہیں وہ کیا کرنے ہیں. اس لیے ضروری ہے کہ کبھی کبھی ہم لوگوں کی ملاقاتیں ہوں. تو اس وجہ سے الحمدللہ ابھی ہمارا ایک ادارہ وہاں پہ بھی ہے جہاں پہ اکثر و بیشتر بچے وہاں پڑھتے ہیں, آپ لوگ جو تشریف لائے ہیں. لیکن چونکہ یہ ہیڈ آفس ہے اور یہاں پہ دیگر چیزیں یہاں انجام دی جا رہی ہیں الحمدللہ, تو اس وجہ سے ہم لوگوں نے آپ کو تھوڑی سی زحمت دی کہ آپ حضرات وہاں سے سفر کر کے یہاں آئے, اگرچہ بہت دور نہیں ہے, ہو سکتا ہے بعض لوگوں کے سسرال اس طرف ہو, بعض لوگوں کا بائکا اس طرف ہو, بعض لوگ ندیال کزن کچھ ہو, تو ہم نے سوچا کہ اسی بہانے وہاں بھی آپ لوگ چائے وائے پی لیں گے انشاءاللہ یہاں سے فارغ ہونے کے بعد. تو اس وجہ سے تھوڑی سی زحمت دی گئی, لیکن یہ ایک بامقصد دی گئی ہے, صرف یوں ہی نہیں کہ آپ کو وہاں سے اٹھا کر یہاں بلایا گیا. اس سے پہلے جو ہم لوگوں نے میٹنگ کی تھی وہ وہاں والے حضرات کی وہیں پہ کی تھی اور یہاں والوں کی پھر یہاں کی تھی, لیکن اس بار جو آپ لوگوں کو یہاں بلایا گیا اور ایک ساتھ اجتماعیت کے ساتھ جمع کیا گیا, اس کے پیچھے خاص مقصد یہ ہے کہ ایک بار میں وہ ساری باتیں آپ کے سامنے آئیں. الحمدللہ بعض لوگ اس وقت سے ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں جب ہم نے تاتی باغ بڑی مسجد میں اس چیز کی ابتدا کی تھی. وہ ایک بہت چھوٹا سا ایک درخت تھا, آج الحمدللہ وہ ایک شجر طیبہ کی شکل اختیار کر رہا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے پھل دینا شروع کر دیے اور ہم لوگوں کے سامنے نظر آ رہا ہے کہ آج تقریباً ابھی اس وقت حفظ کے شعبے میں دونوں برانچز کو ملا کر 35 سے 40 بچے ہیں, جبکہ ہم لوگ ہر ایک بچے کا داخلہ نہیں لیتے اور نہ ہمارا مقصد ہے.
हम लोगों ने ख़ास तौर से हिफ्स के लिए दाखिला उन बच्चों का लिया है जो असली तालीम के साथ साथ हिफ्स करें और कम उम्री में कर कर फारिग होकर फिर उनके अजीम मकासद हो आगे की ज़िंदगी के लिए, उनके वालदैन के जहन में भी वो बातें हों, बच्चा भी उस चीज़ को समझे और उसी एतबार से अपने अमल करे और असातिज़ा और इदारा भी इसी एतबार से मेहनत करे और उसको यह एतमाद हो कि हम जो करना चाह रहे हैं इंशाल्लाह बच्चे उसके लिए राज़ी हैं। बात समझ में आ रही है? इसीलिए इस इदारे का नाम अद्दारैन रखा है। आप में से कोई बता सकते हैं कि अद्दारैन का क्या माना है? जी दोनों दुनिया, माशाल्लाह जज़ाकल्लाह खैर। दोनों दुनिया, दारे फ़ानी और दारे बका, इन दोनों को जमा करके इसका नाम अद्दारैन एजुकेशन सेंटर रखा गया। ऐसा लगता है बाज़ दफ़ा कि ये कोई कोचिंग सेंटर है, कोई ट्यूशन की जगह है, लेकिन हम लोगों ने सिर्फ कैचमेंट के लिए, ताकि ज़माने के रूप के साथ हम चलें, काम वही मदारिस वाले हो, काम वही मस्जिद नबवी वाला हो जो असहाब सुफ़ा किया करते थे और अल्लाह के नबी उनके मुअल्लिमे कामिल हुआ करते थे, लेकिन आज के ज़माने में लोग दिखावे के पीछे भागते हैं। तो इस वजह से हम लोगों ने थोड़ा सा दिखावा किया है इस मामले में और जहन को थोड़ा सा कैच करने की कोशिश की है। और अद्दारैन नाम इसलिए रखा गया ताकि हमारे बच्चे न इस दुनिया में पीछे रहे और ना आखिरत में पीछे रहे इंशाअल्लाह। और अल्लाह तबारक ताला ने मोमिनीन के लिए यही उनको हिदायत दी है कि वो अपनी दुनियावी ज़िंदगी को भी बर्बाद नहीं करता। आखिरत हमारे सामने ओझल है, हमारे सामने नहीं है, हमें पता नहीं है कि आखिरत क्या है, कब है और किसकी क्या वहाँ पे किसका क्या अंजाम होने वाला है, लेकिन दुनिया के बारे में हमें पता है चूँकि हम इस दुनिया में ज़िंदगी गुजारते हैं। तो अल्लाह ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से जो हिदायत दी उसमें कहीं ये नहीं कहा कि आप दुनियावी ज़िंदगी के तमाम मुनाफे को छोड़कर सिर्फ जो है आखिरत के बारे में सोचें, यानी आँख बंद होने के बाद क्या होगा उसकी फ़िक्र करें। दरअसल आखिरत के बारे में वही लोग सोच पाते हैं जो अपनी दुनियावी ज़िंदगी के मकसद को सही तरीके से समझते हैं और दुनियावी ज़िंदगी को बेहतर तौर पर गुजारने की कोशिश करते हैं। हमें क्या लगता है कि बहुत ज़्यादा माल कमाने वाला वो बहुत सक्सेसफुल होता है दुनियावी ज़िंदगी के अतबार से, उसको बहुत कुछ पता होता है कि उसका आइडियल और विजन बहुत क्लियर होता है? ऐसा नहीं है। बहुत ज़्यादा ताल्लुकात रखने वाला, बहुत ज़्यादा दुनियावी तालीम के अतबार से फ़नून हासिल करने वाला, ऐसा नहीं है। बल्कि अक्लमंद आदमी वो है जो इस दुनिया के अतबार से वो फ़ैसला करे इस दुनिया में हर हर मामले में जो फ़ैसला पायदार हो, जिसका नफ़ा और नुकसान जो है उसके सामने वाजे हो और जिसके मुनाफे और फ़ायदे और बेनिफिट जो है वो लॉन्ग टर्म हो, वही अकलमंद कहलाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको वाज़े तौर पर फरमाया, इसीलिए हम लोगों ने इस इदारे का नाम ऐसा रखा। और हम लोगों के तमाम कामों में ये चीज़ आपको आया नज़र आती होगी अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमारे अज़ाइम अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बुलंद है, आप हज़रात जानते हैं, आप हज़रात मस्जिद से जुड़े हुए हैं, आप लोग वाकिफ़ हैं कि एक छोटी सी जगह से और फिर किस तरीके से वहाँ से हम लोगों को जो हालात पैदा किए गए, जिसकी वजह से बच्चों की आफियत के लिए, बच्चों की तालीम को बिला किसी हडल के जारी और सारी रखने के लिए हम लोगों ने वहाँ से सुबुकदोशी इख्तियार की, लेकिन काम नहीं रोका अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे नहीं लगता कि एक दिन भी काम हम लोगों ने रोका हो, बल्कि बहुत सारे मसाइल ऐसे पैदा हुए कि जिसकी वजह से ऐसा लगता था कि शायद इदारा बंद होगा, शायद हमारे अज़ाइम टूट जाएंगे, शायद हमारे जो है वो कदमों में तजलजुल आ जाएगा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा नहीं हुआ। अल्लाह का करम और फ़ज़ल रहा, चूँकि दीनी काम जब दीनी मकासद और इखलास नीयत के साथ किए जाते हैं और अल्लाह की रज़ा मकसूद होती है तो उसमें कभी भी कमी और कोताही नहीं आती और उसमें कभी भी नुकसान नहीं होता। गिरता हुआ नज़र आता है लेकिन उसमें भी रफ़ात और बुलंदी होती है, ख़त्म होता हुआ नज़र आता है लेकिन उसमें भी एक नई इब्तिदा होती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देखें कि अल्लाह तबारक व तआला चाहते तो मक्के से हिजरत करने पर मजबूर नहीं होने देते, फरिश्तों की जमात भेज देते, सहाबा इकराम को वो क़ुव्वत दे देते कि वो वहाँ से अल्लाह के नबी को वहाँ से घर छोड़कर जाना नहीं पड़ता, लेकिन हिजरत कराई गई और अपने घर को और अपने शहर को और उस जगह को छोड़ा गया, ऐसा लगा कि इस्लाम ख़त्म। लेकिन दुनिया ने क्या देखा कि उसके बाद एक और नई इब्तिदा हुई, एक अजीम रियासत की अल्लाह तबारक व तआला ने बुनियाद डलवाई। इसी तरीके से दीनी जितनी भी चीज़ें होती हैं उसमें कहीं भी नुकसान नहीं होता। सहाबा इकराम में बेशुमार सहाबा ऐसे हैं जो ताजिर थे, बहुत बड़े बड़े बिजनेसमैन थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला जो अल्लाह के नबी के सबसे करीबी दोस्त थे और इस्लाम पर बहुत बड़ा एहसान है उनका और खलीफा अव्वल उनको पूरी उम्मत ने माना है, बहुत बड़े बिजनेसमैन थे, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का बिज़नेस था, कपड़े के बहुत बड़े ताजिर थे, लेकिन जब नबी के साथ जुड़ गए, दीन पर इतनी कुर्बानियाँ दी कि ग़ज़वा तबूक के मौके पर जब अल्लाह के नबी ने पूछा कि घर में क्या छोड़ा तो बताया कि अल्लाह और उसके रसूल को छोड़ कर आया हूँ, यानी वो तो मेरे साथ है, फिर छोड़ने की क्या वजह है।
اللہ اور اس کے رسول کو سب کچھ دے دیا، یعنی کہ اللہ اور اس کے رسول کو اپنے گھر میں داخل کر لیا الحمدللہ. اور اللہ نے بھی یہ فرمایا ہے کہ جو اللہ کے لیے ہو جاتا ہے اللہ اس کے لیے ہو جاتا ہے. تو دنیا نے یہ دیکھا کہ دنیاوی اعتبار سے، مال کے اعتبار سے ان کو سرداری ملی ہوئی تھی کفریے اس زمانے میں جس زمانے میں اسلام نہیں آیا تھا، لیکن اسلام آنے کے بعد سارا مال انہوں نے خرچ کیا. لیکن اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا بڑا مقام دیا، اتنا بڑا مقام دیا کہ تمام خطبوں میں ہم ان کا ذکر کرتے ہیں، ہر مسجد میں ان کے اوپر رحمت اور سلامتی کی دعا کی جاتی ہے جمعے کے اندر، کی جاتی کہ نہیں کی جاتی. اللہ نے وہ مقام اور مرتبہ دیا کہ انبیاء کے بعد پوری مخلوقات میں انسانوں میں سب سے عظیم المرتبہ اگر کوئی انسان ہے وہ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. سمجھ رہے ہیں؟ قیامت میں جب جنت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلی دفعہ داخل ہوں گے تو دائیں ہاتھ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پکڑے ہوئے ہوں گے اور بائیں ہاتھ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پکڑے ہوئے ہوں گے. جب حوض کوثر کا وقت آئے گا وہاں سے پانی پینے کے لیے پوری امت مسلمہ، وہاں تو پانی نہیں ہوگی نا، یہ جتنے بھی سمندر ہیں اس میں آگ لگا دی جائے گی، یہ جتنے آبشار ہیں، جتنے جھرنے ہیں، فاؤنٹین ہیں، پینے کے ذرائع ہیں، سب ختم ہو جائیں گے. ایک ہی پانی کا ذریعہ بچے گا، وہ ہے حوض کوثر. اسی وجہ سے اس کی اتنی اہمیت ہے، اللہ نے اس کا ذکر کیا ہے. تو اس وقت امت محمدیہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں سے جو پانی پلائیں گے، اس وقت بھی دائیں طرف حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ اور بائیں طرف حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ موجود ہوں گے. تو آخر بتانا یہ مقصد ہے کہ جب دین کی خاطر انسان تمام طرح کی قربانیاں دیتا ہے تو دنیا کو نظر یہ آتا ہے کہ چیزیں ختم ہو رہی ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ حقیقی ترقی اور حقیقی رفعت اس کو عطا کرتا ہے. آپ حضرات نے جو فیصلہ کیا اپنے بچوں کے بارے میں، ایسے زمانے میں جس زمانے میں ہر ایک آدمی فن کے چکر میں بھاگ رہا ہے، فنون کے چکر میں بھاگ رہا ہے، دنیاوی نقطۂ نگاہ سے فیصلے کرتا ہے اپنے بچوں کی تعلیمی مستقبل کے لیے کہ نہیں اس اسکول میں ڈال دیا تو ایسی نوکری ملے گی، ایسا پاس ہو جائے گا، اتنے نمبرات آئیں گے اور یہ ہوگا، کرتے ہیں نا، ایسا کر لیا. اور اگر مدرسے کی زندگی میں ڈال دیا تو برباد ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا، آخر کھائے گا پیے گا کیا. آپ حضرات سمجھدار ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ لوگوں نے ایسے زمانے میں ایسا فیصلہ کرنا کہ اپنے بچوں کو سب سے پہلے ہم اللہ والا بنائیں گے انشاءاللہ، اس کے بعد اللہ ان کی دنیاوی زندگی کا کفیل اور کارساز بنے گا، یہی فیصلہ کیا نا آپ لوگوں نے. میں نے اس لیے یہ واقعات آپ کے سامنے ذکر کیے کہ در حقیقت آپ کے رشتہ داروں میں بھی بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے، ارے یار کیا فیصلہ کر لیا یار، مولوی بناؤ گے، امام بناؤ گے، مسجد کا مصلی چٹائی توڑنے والا بناؤ گے. یہ میں وہ جملہ بول رہا ہوں جو میں نے اور میرے جنہوں نے میری کفالت کی اور ذمہ داری لی تھی تعلیمی اعتبار سے، ان لوگوں نے بھی یہ چیزیں سنی تھی اپنے زمانے میں، میں نے بھی بہت سنا. میرے خاندان کے جتنے بھی بچے تھے سب کوئی سینٹ جیمس میں تھا، کوئی لنگ لینگ میں تھا، سینٹ میریز میں تھے، بہت سارے جو جہاں جس علاقے میں تھا اور قریبی اسکول تھے اسی میں پڑھے. میں بچپن سے ایک مدرسے میں پڑھتا تھا اور اکثر و بیشتر مدرسے کے بچوں کے ساتھ وہ سہولیات نہیں ہوتے جو اسکول کے بچوں کے ساتھ ہوتے، وہ گھروں میں رہتے ہیں تو ماں باپ ان کو دیکھتے رہتے ہیں کہ بھائی کیا کمی ہو رہی ہے، صحت کے اعتبار سے کس چیز میں کمی آ رہی ہے، کھانے پینے میں کیا چیز کم ہو جا رہی ہے، کیا اس کو کس طرح سے کپڑا پہنایا جائے جو اچھا لگے دیکھنے میں. مدرسے میں یہ سب چیزیں نہیں ہوتی، چھ سات سال آٹھ سال کی عمر میں مدرسے میں تھے تو جب چھٹیوں میں آتے تو پیر ہاٹ میں، سردی کے علاقے میں تھے تو پیر ہاٹ میں ایسی کھٹی جم جاتی تھی کہ پھٹ پھٹ جاتا تھا پیر، اس طریقے سے ماں باپ دیکھ ریکھ نہیں کر پاتے تھے اور اساتذہ وہاں کتنا دیکھیں گے. اسی طریقے سے کپڑے ایسے پھٹے ہوئے ہوتے تھے کہ پاجامے میں اکثر جگہ پیوند لگا ہوا ہوتا تھا، تو یہ سب ہر سال میں ایک بار دو بار آنا ہوتا تھا، بار بار ایسا بھی نہیں ہے کہ کپڑے وغیرہ دیے جاتے. یہ تمام حضرات کی میں کہانی سنا رہا ہوں، یہ تمام لوگ جو بنے ہوئے ہیں اور جو آج آپ کے بچوں کے استاد ہیں اور آپ لوگ فخر کے ساتھ اپنے بچوں کو ان کے بعد بھیج رہے ہیں، ان سبوں کی کہانی یہی ہے. کوئی اگر بہت اچھے گھرانے کا ہو تو ہو سکتا ہے تھوڑا سا اچھا کھاتا پیتا ہوگا وہ، اور جو تھوڑا کمزور گھرانے کا ہوگا وہ بہت معمولی کھاتا ہوگا. کھانے کے اعتبار سے بھی یہ ہے کہ ایک چھوٹا سا برتن تھا اور لائن لگا کر جا کر چاول لیتے تھے اور پھر اس پہ وہ پانی والا دال ڈال دیا جاتا تھا، اور جو آلو اور سبزی ہوتی تھی وہ چھلکے والی ہوتی تھی. ظاہر سی بات ہے 200-300 بچوں کا کیسے ڈیلی کا ڈیلی آلو کو چھیل کر بنایا جائے. تو اس طریقے سے قربانی دے کر ہم لوگوں نے پڑھائی کی، اور جتنے بھی علماء اور ائمہ حضرات جو آج امت مسلمہ کے صحیح محسن ہیں اور ان کے بارے میں فکر کرنے والے ہیں، آج اگرچہ وہ کسی مقام اور مرتبے پہ نظر آتے ہیں لیکن ان کی بھی تربیت اور ان کی زندگی اسی دور سے ہو کر ہوئی ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ آپ حضرات کے جو بچے ہیں آپ لوگوں نے ایک بڑا فیصلہ لیا ہے، آپ حضرات عزم اور حوصلے کے ساتھ
और बहुत ही दिलजमी के साथ अपने दिल और दिमाग को ये समझा कर रखें हर वक्त कि इंशाअल्लाह हमारा बच्चा हमारे पूरे ख़ानदान में जिन्होंने ये फ़ैसला नहीं लिया उन सब से आगे जाएगा इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। और मैं यकीन कामिल के साथ मैं कहता हूँ इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आज पूरे ख़ानदान में अगर कोई मोतबर कोई लड़का है तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे समझते हैं लोग, मैं अपनी तारीफ नहीं कर रहा, मैं अल्लाह के फ़ज़ल को बता रहा हूँ। कोई अगर दीनी और इल्मी काम कर रहा है तो वो मैं हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। कोई अगर गरीब मिस्कीन और अपने मोहल्ले और सोसाइटी के लिए कोई सोच रहा है तो वो मैं हूँ। मेरे मुकाबले में मेरे जो भाई और कज़िन ब्रदर्स वगैरह हैं आज उन लोगों ने अच्छे अच्छे स्कूलों से पढ़ाई की, लेकिन आज कोई कारखाना संभाल रहा है, कोई अपनी इलेक्ट्रिकल शॉप संभाल रहा है, कोई कुछ संभाल रहा है, कोई कुछ संभाल रहा है, लेकिन अपनी ही ज़िंदगी के अंदर उलझा हुआ है, अपने ही खाने कमाने के चक्कर में उलझा हुआ। मैं उनकी बुराई नहीं कर रहा, मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि असल मामला और असल फ़ैसला अल्लाह का होता है। इस दुनिया के अंदर हम लोगों ने अल्लाह की कदर ही नहीं की है और अल्लाह की हिकमतों को और अल्लाह की गैबी ताकतों पर हमारा यकीन नहीं है। इस वजह से हम ये सोचते हैं कि बच्चे को अगर हमने ये फ़न सिखाया तो ही वो खा पी सकेगा, और अगर हमने ऐसे स्कूल में नहीं पढ़ाया तो वो कामयाब नहीं होगा, वो दुनियावी एतबार से बिल्कुल ही चला जाएगा। आखिरत किसने देखा है, कब आएगी, क्या होगा और क्या नहीं होगा, किसने देखा? इसलिए मैं ये बातें बता रहा हूँ आपको कि आप लोगों ने जो फ़ैसला किया है वो दीन और दुनिया दोनों एतबार से आप लोगों ने चालाकी का फ़ैसला किया है और आफियत का फ़ैसला किया है, और आप लोगों ने यानी बेनिफिट का फैसला किया है। 100% आप लोग बेनिफिट में हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आप देखेंगे अब ये है कि दुनियावी एतबार से ज़ाहरी अजबाब को इख्तियार करने के एतबार से अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग हमेशा से इस बात के कायल हैं कि ज़ाहरी अजबाब इख्तियार की जाएगी। तो ज़ाहरी अजबाब की शक्ल में ये है कि हम लोगों ने यह तय कर रखा है अपने बच्चों के लिए, चूँकि हम में से जितने भी लोग यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह सब आलिम हाफिज़ कारी होने के साथ साथ ग्रेजुएट भी हैं, मास्टर्स भी हैं, 10 और 12 वगैरह के एग्ज़ाम वगैरह भी दिए हुए हैं और मुस्तकिल पढ़ाई चल रही है हम लोगों की अल्हम्दुलिल्लाह जितनी भी टीम है, और हम लोग मुस्तकिल इस सिलसिले में भी फ़िक्रमंद रहते हैं, चूँकि इस्लाम ने और अल्लाह के नबी ने और हमारे सहाबा ने उनके बाद हमारे उलमा इकराम ने इन चीज़ों से मना नहीं किया, बल्कि उनकी हमेशा से ये फ़िक्र रही है कि उम्मत मुस्लिमा हर फील्ड में आगे रहे। ये इल्ज़ाम लगाए जाते हैं जो बेबुनियाद हैं कि ये उलमा रोकते हैं। वो रोकते कैसे हैं? वो रोकते उस वक्त हैं कि जब आप कोई एडुकेशन अपने बच्चों को दिलवाते हैं उस वक्त रोकते हैं कि ऐसी तालीम के ज़रिए से जो नतायज आप हासिल करना चाहते हैं वो कभी भी हासिल नहीं होने वाला। अगर ईमान को बेचकर ज़िंदगी बच जाए तो क्या मुसलमान इस चीज़ को गवारा करेगा? अगर वो ये बात गवारा कर रहा है तो ये अल्लाह के नबी के अहकाम के सही ख़िलाफ़ है। अल्लाह के नबी ने फरमाया एक सहाबी से कि आप बता दीजिए कि मैं क्या करूँ और मुझे कुछ नसीहत फरमाइए। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ईमान ले अल्लाह के ऊपर और उस पर जम जा, अगर तुझे कत्ल भी किया जाए और ईमान से फेरने की बात की जाए तो कत्ल हो जाना लेकिन ईमान से मत होना, पानी में डुबा दिया जाए, आग में जला दिया जाए तो इन चीज़ों को बर्दाश्त कर लेना, लेकिन ऐसे कलिमात अपनी ज़बान से ना इख्तियार करना जो हमारे ईमान को सल्ब कर ले। क्यों? क्योंकि दुनियावी एतबार से थोड़े दिन का नफ़ा मिल जाएगा, ज़िंदा रह जाओगे, लेकिन उखरवी एतबार से जो मुस्तकबिल है जिसके बारे में हम परेशान रहते हैं कि हमारा फ्यूचर क्या होगा, वो हमेशा हमेशा का तारीख हो जाएगा। इसलिए ऐसा फ़ैसला नुकसान वाला ना करना, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे बड़े मोहसिन इंसानियत है, इस वजह से उन्होंने ये बातें हमें बताई हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने ये फ़ैसला किया है और दुनियावी एतबार से भी हम लोग 10 कराने के लिए हम लोगों ने बच्चों की तैयारियाँ भी शुरू की। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ हमारे टीचर्स हज़रात भी हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह ग्रेजुएशन भी कर रहे हैं और इंजीनियरिंग भी कर रहे हैं, और तो अल्हम्दुलिल्लाह वो हज़रात मौजूद हैं। उनसे हमारी मीटिंग भी इससे पहले हो चुकी है, उनकी बातें मैं इंशाअल्लाह आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। तो सबसे बड़ी बात यह है कि आपका एक रोल है इसके अंदर, एक अहम रोल ये है, वो सबसे बड़ा रोल आप लोगों का यह है कि आप लोगों ने एक बहुत बड़ा फ़ैसला किया। वो फ़ैसला ये है कि आप लोगों ने अपने बच्चे को अल्लाह की जमात में दाखिल करने का फ़ैसला किया। ये छोटा मोटा फ़ैसला नहीं, बहुत बड़ा फ़ैसला है इस ज़माने के अतबार से, और अल्लाह तबारक व तआला वो है जो इस पूरे कायनात के मालिक हैं, वो कभी आपके बच्चे को ज़ाया होने नहीं देंगे इंशाअल्लाह। जहाँ इसमें आपकी थोड़ी सी भी कमी आए आप समझ लेना कि आप नुकसान कर रहे हैं। हर वक्त शैतान बार बार ये बातें आपके दिमागों में दाखिल करेगा आपके रिश्तेदार की शक्ल में, चूँकि शैतान सिर्फ शैतान जिन्नात की शक्ल में नहीं होता, इंसान की शक्ल में भी शैतान होता है, ठीक है। अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूर अन्नास मिनल जिन्नति वन्नास, इंसान के दिलो दिमाग में वसवसे डालता रहता है, इंसान का शैतान भी और जिन्नात का शैतान भी। अल्लाह ने और भी दूसरी जगहों पे फरमाया इंसानों में भी शैतान होते हैं, और वो शैतान वो होते हैं
जो आपके अज़्म और इस्तक़लाल और आपके ईमान को मुतज़लज़ल करने का काम करते हैं। आपके रिश्तेदारों में से हो सकते हैं, आपके अपने भाई हो सकते हैं, आपके अपने वालिद हो सकते हैं, आपकी अहलिया भी हो सकती है, और अगर अहलिया ने फैसला किया है तो आपके शौहर भी हो सकते हैं, ये सारे लोग हो सकते हैं। हम लोगों ने इन चीज़ों को देखा है। तो ऐसे शयातीन से आपको बचने की कोशिश करना है, क्योंकि उनके पास ना कोई विजन है, ना उनके पास क्लियर कोई कंसेप्ट है कि दुनिया में कामयाब होने के रास्ते क्या हैं। इस वजह से वो इस तरह की बातें करते हैं। ना उन्होंने तालीमी मैदान में कोई काम किया हुआ होता है, ना उन्होंने दीनी मैदान में कोई काम किया हुआ होता है, ना दुनियावी तालीम के अतबार से कोई काम किया हुआ होता है, ना उनके पास कोई कंसेप्ट होता है। तो ऐसी बातों को मोतबर नहीं समझा जाता कि वो शख्स बोले जिसने दुनियावी अतबार से इस लाइन में कोई काम ही नहीं किया। अब अगर हम मार्बल का कारोबार करते हैं और चप्पल वाला हमें मशवरा देने लग जाए मार्बल की लाइन का, तो हम लेंगे उनसे। चप्पल का काम करते हैं और कोई बिल्डिंग कॉन्ट्रैक्टर जो है हमें मशवरा देने लग जाए कि चप्पल में सुलेशन ये इस्तेमाल करो, इस तरह का डिज़ाइन इस्तेमाल, हम मानेंगे उनकी बात कि नहीं भाई आपको तो वो एक्सपीरियंस नहीं है ना। तो आसान अंदाज में उनकी बातों को सुनना है और दूसरे काम से इस तरह से निकाल देना है। मशवरे किनसे करने हैं? जो आपके बच्चों के मोहसिन हैं, जो उलमा इकराम हैं, जो समझते हैं इन सब चीज़ों को, उनसे मशवरा करें। इंशाल्लाह वो उम्मत के खैरखा है, उम्मत को कभी भी नुकसान होने नहीं देंगे इंशाल्लाह। तो इस वजह से आपका सबसे बड़ा रोल ये है कि फैसले बहुत मजबूत आप लोग करके बैठे इंशाल्लाह, ठीक है, एक चीज़ ये। दूसरा रोल ये है कि अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी को महदूद रखें ताकि बच्चों की तालीम पर आप ज़्यादा से ज़्यादा खर्च कर सकें। होता यह है अक्सर और बेशतर मुसलमानों की आदत यह है कि हमने अपने लैविश लाइफ को या आम ज़िंदगी को भी इतना ज़्यादा फैला दिया है कि हलाल रोज़ी से हमारा काम बन नहीं रहा। इसी तरीके से खाना पीना, पहनना ओढ़ना, रिश्तेदारी निभाना, घूमना फिरना, इसी तरीके से बेज़रूरत चीज़ों को इस तरीके से ख़रीदना, इन चीज़ों की वजह से जिन चीज़ों के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला ने इस वक्त खर्च करने के लिए कहा है उन चीज़ों पर हम खर्च नहीं कर पा रहे। हो रहा है या नहीं हो रहा? हर शादी में जाना हमारे लिए लाजमी बना लिया गया और ये समझते हैं कि रिश्तेदारी टूट जाएगी। अल्लाह ने साफ तौर पर कुरान करीम में ये हुक्म दिया और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से ये फरमा दिया कि अगर कोई गुनाह की तरफ तुम्हें बुलाए, गुनाह करने का दावत दे, उसमें चाहे वो तुम्हारा बाप ही क्यों ना हो, माँ क्यों ना हो, बहन भाई क्यों ना हो, उसकी इताअत नहीं की जाएगी। ला ताअत लिमखलूकिन फी मासियतिल खालिक, अल्लाह के अहकाम की मुखालफत करते हुए किसी बंदे की इताअत करना ये जायज़ नहीं है। बात समझ में आ रही है आपको? रात को तो मिसाल के तौर पे ऐसे ऐसी दावतें, बर्थडे पार्टीज़, घूमना फिरना, शादी ब्याह, बच्चे को लेके जाना है, 5 बजे से छुट्टी दे दीजिए, ये सारी चीज़ों को आप लोग कम कीजिए और इंशाल्लाह आप ऐसे किसी फैसले की वजह से अगर रिश्तेदार आपसे नाराज़ भी होंगे तो ऐसे रिश्तेदार या तो बेवकूफ़ होंगे या ऐसे रिश्तेदार से रिश्तेदारी रखना ये गोया कि ऐसा है कि उनके साथ जो है अपने आप को भी हलाक करना है। रिश्तेदारी रखने का मतलब ये नहीं है कि मैं कहता हूँ रिश्तेदारी तोड़ दीजिए, मैं ये कहता हूँ कि हर रिश्तेदार का हर हक अदा करना ज़रूरी नहीं है, वो ज़रूरियात पूरी की जाएंगे। स्कूटी 4585 किसी की स्कूटी है जिसके अंदर लगाया आप ये क्या 4585। बात समझ में आ रही है भाईजान आप लोगों को? मेरी बहनें देखिए इतना अहम वक्त है कि आपके बच्चों का रिज़ल्ट दिया जा रहा है लेकिन लोग कितने आए हैं और जो लोग आए भी हैं वो कितने वक्त में आए हैं। 5 बजे का वक्त इसलिए दिया गया था ताकि नमाज़ पहने भी यहाँ पढ़ सकें और हमारे भाई हज़रात भी यहाँ पढ़ सकें। अभी 6:15 बजे बाद लोग आ रहे हैं, बाद लोग 5:30 में आए हैं, बाद लोग और देर में। तो खैर, तो इन चीज़ों की अहमियत हम लोगों को पता नहीं है। इन चीज़ों की अहमियत हमें समझ में आनी चाहिए कि किस में कितना वक्त देना है और किस वक्त देना है। तो इसलिए ये बहुत अहम फ़ैसला आप लोगों की ज़िंदगी का है। एक अहम रोल आप लोगों का ये है कि आप हज़रात अपने बच्चों के लिए दुआएं करें और अपनी ज़िंदगियों को भी उस दीनी साँचे में ढालने की कोशिश करें जो आप अपने बच्चों के रूप में आप तलाश कर रहे हैं। अपने बच्चों को आप चाहते हैं कि वो नेक, दीनदार और सालिह बने और अपनी ज़िंदगी इस तरह की है कि वो सालिहत से बिल्कुल खाली है, या फिर है तो वो वही मिसाल है कि जो हम नाश्ते में खाते हैं पूरी, कि आधी भी हो तो वो भी पूरी और पाव भी हो तो वो भी पूरी और एक लुकमा हो तो वो भी पूरी, है ना। हम ऐसे ही हो गए हैं कि हमारी ज़िंदगी इस्लाम और मुसलमानी आमाल से वो खाली है बाज़ दफ़ा, लेकिन उसके बावजूद भी हम अपने आप को मुसलमान ही कहते हैं, समझ रहे ना। ये इस वजह से है क्योंकि हमारा कंसेप्ट क्लियर नहीं है, हमें पता नहीं है। तो हम मुकम्मल मोमिन बने और अपने बच्चों के लिए ऐसे एम्बियंस तैयार करें और ऐसे घराना घर का माहौल तैयार करें कि हम जो पढ़ाई करा रहे हैं उसको, वो बच्चा सिर्फ इसको सीखे ना बल्कि इस पर अमल करने के लिए भी उसके लिए रास्ता हमवार हो।
ठीक है, इसलिए बहुत ज़रूरी है ये फैसले भी आज आप लोगों को करना है इंशाल्लाह कि अपनी ज़िंदगियों के तमाम हालात को, तमाम मामलात को, तमाम रिश्तेदारियों को, तमाम आने जाने को, तमाम सोने और जागने के तरतीब को हम इस तरह से बनाएंगे कि वो तरतीब ऐसी होगी कि हमारे बच्चे को जो तालीम दी जा रही है और तरबियत की जा रही है उस तरबियत में हम उसके मुआविन बने बजाय इसके कि हम उसके मुखालिफ बन जाएँ। बात समझ में आ रही है, मुखालफत सबसे पहले हम खुद करते हैं अपने बच्चों की, ज़बान से नहीं करते, लेकिन हमने कोई चीज़ उसको सिखाया कि भाई तुम मदरसे में जा रहे हो तुम तरबियत इख्तियार करो, दीनी तरबियत इख्तियार करो, और जब जब शादी में जाएंगे तो उसको लिबास कैसे पहनाएंगे, कोट पैंट सिलवाएंगे, मामू की शादी है, खाला की शादी है ना, कोट पैंट नहीं पहनेगा तो लोग क्या कहेंगे, भाई इतना पैसा कमाता है, इतना अमीर आदमी है और क्या मौलाना की तरह लेकर आ गया टोपी वोपी पहना के, उसको समझ रहे ये होता है या नहीं होता। मदरसे में उसको हिदायत दी गई है कि भाई उसको तरतीब से रहना है, सलीके से रहना है, आप घुमाने लेके जा रहे हैं तो उसको फिर पूरा लिबास ही चेंज कर दिया, यहाँ तक के नमाज़ वगैरह को भी छुड़वा दिया। तो ये सारे फैसले वालदैन को करने होते हैं। मदरसे में 10-12 घंटा बच्चा रहकर हमने जो काम किया है वो जब ही कारामद होगा जब आप लोग भी उसका साथ दें इंशाल्लाह, देंगे इंशाल्लाह, ये बहुत अहम रोल है। अज़ाइम मैंने बताया आपको कि बहुत बुलंद अज़ाइम रखने आपको, आपका बच्चा अगर हाफिज़ कुरान बन रहा है इसका मतलब ये नहीं है कि उसकी दुनियावी ज़िंदगी ख़त्म हो रही है, इंशाल्लाह इसके बाद बहुत बड़े ज़राए हैं और बहुत एक लंबी ज़िंदगी है कि जिसमें आप अपने बच्चों को अगर सही लोगों से मशवरा करके सही डायरेक्शन में चलते हुए और सही फैसले अगर सही सही वक्त में आप लोग करते रहे इंशाल्लाह आपका बच्चा भी डॉक्टर, इंजीनियर, लॉयर, जो भी आप बनाना चाहते हैं इंशाल्लाह ज़रूर बनेगा। ठीक है, इसके लिए ज़रूरी है कि दुआएं भी करें, मशवरे भी करते रहें, गाहे बगाए आते भी रहें। हम लोगों ने एक व्हाट्सअप ग्रुप बनाया है, आप तमाम हज़रात उसमें शामिल हैं, है शामिल, रिपोर्ट्स मिलती रहती है आपको, बातें होती रहती है उसमें, लेकिन रिस्पांस नहीं आता आप लोगों का। अगर उसमें कोई चीज़ डाली जा रही है, कोई हिदायत दी जा रही है, कोई नोटिस, कोई सिलेबस, किसी बच्चे के नाम, एक से दो लोग हैं वो उसमें सिर्फ रिस्पांस करते हैं, अक्सर और बेशतर लोग रिस्पांस नहीं करते। हमें कैसे पता चलेगा कि आप उसमें मौजूद हैं या नहीं है, हमें कैसे पता चलेगा कि जो बात हमने आप तक पहुँचाने की कोशिश की है इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए से आप तक वो बातें पहुँच गई हैं, कैसे पता चलेगा हमें बताइए। ये क्यों बनाया गया है व्हाट्सअप, ताल्लुकात बनाने के लिए नहीं, आपके साथ रिश्तेदारी भी जोड़ना है, आपसे चंदा मांगने के लिए नहीं बनाया गया है, ये इसलिए बनाया गया है कि जो रोज़ाना की ज़िंदगी में आप भी मशगूल और हम भी अपने कामों में मशगूल हैं, एक ऐसा प्लेटफॉर्म, एक ऐसा मीन्स और ज़रिया बना लिया गया कि जिसमें वो चीज़ डाल दी गई तो अल्हम्दुलिल्लाह तमाम के तमाम लोगों को एक बार में पहुँच गई। कम से कम आपके बच्चों के कुछ तिलावत, कुछ परफॉर्मेंस, कुछ रिज़ल्ट जब डाले जाते हैं तो सुभानअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकअल्लाह, माशाअल्लाह, इस तरह के जुमले भी तो आप लोग बोल सकते हैं, लिखना नहीं आता तो बोलकर बोले, बात समझ में आ रही है। ख़वातीन नहीं बोल सकती तो उनके वालिद से बोले कि भाई आप ही कुछ बोल दीजिए इसमें, इस तरह से मदरसे की तरफ से हिदायत आई है, मदरसे की तरफ से ये बात आई है। खामोश रहना, डम और डफ बन के रहना ये काम का तरीका नहीं होता। आज भी मैंने ये मिलादुल नबी का जलसे के लिए नहीं बुलवाया, अभी आप लोगों से मैं सवाल जवाब भी करूँगा इंशाल्लाह। ठीक है, तो इंट्रैक्शन होना ज़रूरी है, हम कोई ऐसा नहीं है कि हम लोग डिक्टेटर हैं, हम जो बोल देंगे वो आपको मानना, आपके भी क्वेश्चंस होंगे, क्रॉस क्वेश्चंस होंगे, हमारे कामों के ऊपर नुक्ताचीनी भी होगी, ये क्यों कर रहे हैं, ये क्यों नहीं कर रहे हैं, हम इंशाल्लाह उसका सेटिस्फैक्टरी जवाब देंगे इंशाल्लाह, आपको हम बताएंगे क्यों कर रहे हैं क्यों नहीं कर रहे। कुछ गलती अगर हो रही होगी तो आप हज़रात की तरफ से सजेशंस आएंगे। ये काम सिर्फ हमारा नहीं है, ये काम आपने सिर्फ फीस दे दिया, बच्चों को पहुँचा दिया, इतना ही नहीं है, बल्कि इदारे की हिफाजत करना, इदारे की नुसरत करना, इदारे के लिए दुआ करना, इदारे के मुंतज़िमीन और मुअल्लिमीन के लिए भी फिक्र करना, ये भी आपकी ज़िम्मेदारी है। इसी तरीके से हम भी बच्चों के घरेलू ज़रूरियात को भी हम समझते हैं। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, उनके घरेलू ज़रूरियात भी पूरे करने की कोशिश करते हैं हम लोग, उनके ओवरऑल डेवलपमेंट पर हम लोग काम करते हैं। कोई बच्चा अगर स्कूल में पढ़ता है तो हम लोग उसकी भी खबरगिरी करते रहते हैं, हौसला अफजाई करते रहते हैं। तो ये सारी चीज़ें जब हम लोग सोचते हैं तो आप लोगों को भी ये चीज़ों के बारे में सोचना है इंशाल्लाह। बात समझ में आ रही है, मैसेज पहुँच रहा है आप तक, अल्लाह जज़ाए खैर दे। एक बहुत अहम रोल ये है कि पाबंदी ज़रूर कराएँ बच्चों की, एक दिन का नागा 40 दिन की बरकत ख़त्म हो जाती है। आप हजरात ने जो हिफ्ज़ कराने का फ़ैसला किया है, ये हिफ्ज़ पहले ज़मानों में यानी आज से चंद साल पहले सिर्फ हॉस्टलों में रहकर ही होना पॉसिबल था, उसके बगैर नहीं हो सकता था। बहुत कम लोग मिलेंगे आपको जो घर में रहकर हाफिज़ कुरान हुए हैं, हम लोग खुद हम में से जितने भी यहाँ मौलवी हैं सबका, लेकिन आप हजरात के लिए अल्लाह ने यह बेहतरीन निज़ाम कर दिया कि बेहतरीन इदारे, बेहतरीन शक्ल में, बेहतरीन निज़ाम के साथ आपके घरों में आपके लगते हुए जिगर को रखते हुए अल्हम्दुलिल्लाह हाफिज़ कुरान बना रहे हैं। बड़ी बात है या नहीं, अल्लाह का शुक्र बेहद अदा कीजिए इसके लिए। और ऐसे इदारों के क़याम की मज़ीद कोशिशें और दुआएं करना ये भी आप हज़रात की ज़िम्मेदारी है, क्योंकि उम्मत सिर्फ हम नहीं है, उम्मत ये पूरी उम्मत है और सब के बारे में फ़िक्र करना हमारी एक ज़िम्मेदारी है। इसके लिए माली तआवुन की भी ज़रूरत होती है। एक माली तआवुन ये है कि आप वक्त वक्त पर फ़ीस अदा करें इंशाल्लाह,
इसी के साथ साथ बेशुमार इदारे ऐसे होते हैं जिसकी दैवी तरीके से आप नुसरत करते हैं। हमारा भी इदारा जो है बहुत सारे बेशुमार ऐसे काम करता है। एक बच्चों की 20-30% हम लोगों के यहाँ ऐसा रेशियो है कि जो फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ते हैं हमारे यहाँ। अल्हम्दुलिल्लाह हम उनकी कफालत करते हैं, और किस तरीके से करते हैं ये हम लोग जानते हैं जो मैनेजमेंट के लोग हैं, कितनी फिक्रमंदी होती है और कितना हम लोग जस्तजू करते हैं, कितने लोगों से रवाबित बनाते हैं, तब जाकर ये चीज़ अदा हो पाती है। फैसले अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पर भरोसा करते हुए बड़े बड़े देते हैं, अल्लाह तबारक तआला करा देता है। अल्लाह से दुआ भी करें कि अल्लाह इज़्ज़त को बाकी रखे, इंशाल्लाह इस निज़ाम को ऐसे ही फलते फुलाते रहे इंशाल्लाह। इसी के साथ साथ मैंने मॉडल एजुकेशन के बारे में बात की, उस सिलसिले में हम लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह जो टीचर हजरात से मीटिंग की थी उसमें ये बात आई है कि आपका बच्चा इंशाल्लाह हाफिज़ होते होते हम लोगों ने मिनिमम समझ लें कि मिनिमम और मैक्सिमम 3 ईयर्स हम लोगों ने रखा है इंशाल्लाह, कि 3 साल में तो हाफिज़ कुरान बच्चों को होना ही होना है अल्लाह ने चाहा तो इंशाल्लाह। अब बड़े बच्चे कुछ ऐसे निकल गए, वो हमारे पास आए हैं बड़ी उम्र में, तो उनको हिफ्ज़ कराना थोड़ा डिफ़िकल्ट है, लेकिन फिर भी उनकी हौसला अफजाई करते हुए दूसरे और चांसेस कम है, यहाँ पे दोनों चीज़ें उनको मिल जाएंगी, इसलिए यही रखना यही उनके लिए बेहतर है। बात समझ में आ रही है भाई आपको, है ना? तो इसलिए इंशाल्लाह वो नाकाम नहीं होगा, कामयाबी होगा। तो मॉडर्न एजुकेशन में जब आपके बच्चे हाफिज़ होकर निकलेंगे यहाँ से इंशाल्लाह, तो हम लोगों ने यह तय किया है, जो सिलेबस हम लोगों ने डिज़ाइन किया है अल्हम्दुलिल्लाह उस पर कोशिशें हो रही हैं हमारे टीचर हजरात की, तो वो 5 से 6 तक की इंशाल्लाह उनको तालीम मिल जाएगी। छोटी चीज़ है ये, तो कोई छोटी चीज़ है, बहुत बड़ी चीज़ है। बच्चे वो जो रेगुलर स्कूल जाते हैं वो इस उम्र में आकर 5-6 अगर कर लें वो भी बहुत बड़ी बात है। ये बच्चा हाफिज़ कुरान होने के साथ साथ एक तरबियत वाले और दीनी माहौल में रहते हुए अगर 5-6 तक की तालीम हासिल करें तो ये अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ा अचीवमेंट है। उसके बाद फिर क्या होगा, उसके बाद ये है कि हम लोग इंग्लिश मीडियम को लेकर चल रहे हैं, यानी इंग्लिश मीडियम के हिसाब से मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जो है वो इंग्लिश रख रहे हैं हम लोग। आहिस्ते आहिस्ते हमारे टीचर हजरात ने तय किया है कि हम पूरा का पूरा फुल्ली कंसेप्ट इंग्लिश वाला लाएंगे, जो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन और कन्वर्सेशन होगा वो भी इंग्लिश में होगा इंशाल्लाह बच्चों के साथ साथ, और यही हमारा अचीवमेंट होगा इंशाल्लाह दुनियावी एतबार से भी, ताकि हम किसी इंग्लिश मीडियम स्कूल से अगर आप रजिस्ट्रेशन कराकर अपने बच्चों को खुद किसी रेगुलर स्कूल में डालना चाहें आप भी डाल सकते हैं। जो बच्चे चाहेंगे नहीं, आपकी निगरानी में रखते हुए डेली हिफ्ज़ कुरान भी ये करता रहे, कात पारा सुनाता रहे, दौर का सिलसिला इसका चलता रहे, दीनी तालीम भी साथ साथ में चलती रहे हल्की मुल्की, और साथ में 10 पढ़ाने का भी इंतज़ाम आप लोग कर दें और 10 का एग्ज़ाम भी आप लोग दिलवाएं, और हमारा तआवुन आपके साथ रहेगा इंशाल्लाह, तो वो भी सहूलियात इंशाल्लाह हमारे यहाँ से रहेगी। ठीक है, जैसे ये 12 घंटा हिफ्ज़ कर रहा है ऐसे ही 12 घंटा उस वक्त स्कूल की तालीम करेगा दीनी तालीम के साथ साथ, सारी चीज़ें इंशाल्लाह उस वक्त भी पढ़ाई जाएंगी, लेकिन ये दूर का मरहला है इंशाल्लाह, लेकिन इस बारे में अल्हम्दुलिल्लाह प्लानिंग हो रही है, अल्लाह ने चाहा तो उस वक्त तक हम लोग रेडी होंगे इंशाल्लाह। इसी के साथ साथ एक अहम बात ये है कि बच्चों की तालीम को अभी और बेहतर करने के लिए वक्त की कमी हो रही है। मदरसे की तालीम के लिए तो ठीक है, लेकिन असरी तालीम मॉडर्न एजुकेशन जो हो रहा है ख़ास तौर से लेडीज़ पार्क वाले बच्चे, चूँकि यहाँ इसको हिफ्ज़ की तालीम अभी शुरू हुई है, तो अभी हम लोग देख रहे हैं इंशाल्लाह इतना ही वक्त काफ़ी है यहाँ के लिए, मुस्तकबिल में हो सकता है मशवरा करके बढ़ाएंगे, लेकिन लेडीज़ पार्क के लिए मशवरा हो चुका है चूँकि, तो इस वजह से आपके सामने प्रपोज़ल ये रखना है कि सैटरडे में जो क्लास होती है और उसमें 4, 4:30, 5 बजे बच्चे छूट जाते हैं, तो अब वो छुट्टी नहीं हुआ करेगी, वो छुट्टी तकरीबन 6, 6:30 बजे के बाद हुआ करेंगे। ठीक है, इंशाल्लाह तैयार रहेंगे आप लोग। वजह क्या है कि कुछ बच्चे उसमें बड़ी उम्र के हैं, कुछ बच्चे छोटी उम्र के हैं, तो दोनों को एक साथ पढ़ाना ये मुनासिब भी नहीं हो रहा और प्रैक्टिकल भी नहीं हो पा रहा है, तो इसलिए दोनों को 2 बैचेज में तकसीम किया गया है। ठीक है, मैथ्स क्लास में खास तौर से, और दोनों एज ग्रुप बनाया गया है, तो एक एज ग्रुप को 3:30 बजे से तय हुआ है, 3 बजे से लेकर 4:30 तक जब एक बैच पढ़ेगा छोटा बैच, तो बड़ा बैच उसी वक्त में होमवर्क करेगा, क्योंकि होता हो नहीं रहा है तो होमवर्क भी कर बच्चे नहीं आ पा रहे हैं, क्योंकि वक्त की तंगी भी है, सिर्फ एक दिन बच्चे को मिलना है संडे का दिन, वो भी बेचारा क्या करे उसमें, बहुत डिफिकल्ट है। तो जितना भी वो सहूलियत के साथ हफ्ते में वो थोड़ा थोड़ा करके कर सके, बकिया जो कमी रह जाएगी वो इस 1.5 घंटे में इंशाल्लाह टीचर हजरात की मौजूदगी में उनसे असिस्टेंट लेते हुए वो अपना होमवर्क मुकम्मल करेगा। ठीक है, और एक बैच पढ़ता रहेगा। अब वो 4:30 बजे जब एक बैच पढ़ लेगा, तो अब वो 4:30 से लेकर 6, 6:30 बजे तक अपना होमवर्क मुकम्मल करेगा जो उसको मिलेगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से तरतीब इंशाल्लाह काबू में लाएंगे हम लोग। तो अब जो छुट्टी होगी आज ही बच्चों को जाकर बता दें, और कल का शेड्यूल इंशाल्लाह यही रहेगा फरूख भाई इंशाल्लाह। अच्छा, क्लास जो हो रही है वो क्या अंदर हो रही है हॉल में हो रही है? अंदर ही हो रही है ना, चूँकि कल एक वर्कशॉप का वहाँ पर करना है हम लोगों को, कर सकते हैं हॉल में ना इंशाल्लाह। ठीक, तो
बात समझ में आई, ये लेडीज पार्क के लिए, यहाँ के लिए नहीं, यहाँ के लिए नहीं था। जब वो वक्त आएगी इंशाल्लाह, इसके लिए आप लोग प्रिपेयर रहे कि वक्त बढ़ाना होगा तो हम लोग बढ़ाएंगे इंशाल्लाह इसके लिए, ठीक है जी। खाने वाने का तो निज़ाम आप लोग देख ही रहे, थोड़ा सा सेहत के बारे में बच्चों के लिए ख्याल रखें, शहद अच्छा शहद और अच्छी कलौंजी जो है वो बच्चों को ज़रूर खिलाएं। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मौत के अलावा हर चीज़ से शिफा है इसके अंदर, तो इस चीज़ का ख्याल रखेंगे इंशाल्लाह। डेली कोई फ्रूट वगैरह का भी इंतज़ाम करें, फ्रूट ज़रूरी नहीं है कि हम एप्पल ही खिलाएं, अल्लाह ने कमज़ोर बंदों के लिए भी अल्लाह तबारक व तआला ने बेहतरीन वो सहूलियात रखी है। मिसाल के तौर पे ये जो खजूर होता है, अगर अच्छी किस्म का आपने ले लिया 200-250 रुपये किलो वाला, और अपने बच्चे के लिए ख़ास किया, ख़ास तौर से उस बच्चे के लिए जो बच्चा हिफ्ज़ कुरान के अंदर मेहनत कर रहा है, तो अगर दो खजूर भी आपने सुबह सुबह उसको खिला दिया, तो मैं क्या कहूँ, दुनिया की जितनी विटामिन है, मिनरल्स है, वो सारी चीज़ें उसके अंदर है अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसलिए खजूर का इस्तेमाल करें, सेहत का मजबूत होना, दिमाग का मजबूत होना ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है इंशाल्लाह। टाइमिंग मैंने बता दिया आप लोगों को, रिस्पॉन्ड करना है ग्रुप के अंदर, इसी तरीके से ऐसी मीटिंगों के अंदर, इसी तरीके से गाहे बगाहे आप अपने असातिज़ा से मुलाकात करते रहें, जिन लोगों से हम लोगों से मुलाकात करनी हो वो हम लोगों से भी मुलाकात करते रहें इंशाल्लाह। आप मुलाकात करें ना करें, हम लोग हर दिन अल्हम्दुलिल्लाह मुलाकातें करते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हर दिन डेली बेसिस पे बच्चों की रिपोर्टिंग वगैरह होती है, कई सारे कॉम्पिटिशन और मुकाबले अभी होने वाले हैं इंशाल्लाह, उसमें भी बच्चों को इंशाल्लाह जोड़ा जाएगा। इसी के साथ साथ एक अहम यहाँ बुलाने का मकसद ये है कि हम लोगों ने यहाँ पर स्पोर्ट्स सेंटर कायम किया है। यहाँ के जो हिफ्स के बच्चे हैं, अभी आप लोगों ने देखा वो बच्चे, आज उनका 3 दिन हफ्ते में क्लास होता है, और हम लोगों ने कुर्बानी दी है, क्योंकि बच्चे अगर खेलेंगे नहीं तो वो बेवकूफ़ बनेंगे, अगर उनकी सेहत मजबूत नहीं होगी तो वो जो इल्म हासिल करेंगे उसको वो बाकी नहीं रख पाएंगे, कमज़ोर रहेंगे, बीमार हो जाएंगे, और कमज़ोर जिस्म और कमज़ोर दिमाग ज़्यादा बड़े पोजीशंस और ज़्यादा बड़ी चीज़ें अचीव नहीं कर सकता। इसलिए ज़रूरी है कि तालीम चाहे 6 महीना और ज़्यादा लग जाए उसको, लेकिन साथ में हेल्थ एंड वेल्थ उसकी मजबूत रहे। इसके लिए हम लोगों ने मार्शल आर्ट्स का क्लास यहाँ शुरू किया है, वजह यह है कि वहाँ इतनी जगह नहीं है, अगर वहाँ पे अवेलेबिलिटी हो गई इंशाल्लाह तो एक आध वहाँ पर ब्रांच खोलेंगे हम लोग आज रहते, लेकिन फ़िलहाल जो पॉसिबिलिटी वो ये है कि आप हजरात को हम यहाँ के बाद ये दावत देंगे कि आप हजरात इस इदारे को देखें जाकर, तो वो मार्शल आर्ट यहाँ के बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह उसमें शामिल हो गए। आप हजरात जो लोग वहाँ से आए हैं लेडीज़ पार्क से, आप हजरात भी अगर अपना शेड्यूल कुछ इस तरह का बना लें कि हफ्ते में 2 दिन भी अगर क्लास करवा सकते हो तो इसमें ज़रूर करवाने की कोशिश करें। इसमें वो नहीं हो सकता, मार्शल आर्ट नहीं हो सकता, तो एक ABC बोलकर एक क्लास है, तो वो चूँकि छोटे बच्चों के लिए है, तो जो बच्चे छोटे हैं बिलो 8 ईयर्स है तो वो उसमें शामिल हो सकते हैं, और वो सैटरडे और संडे में, तो सैटरडे नहीं हो सकता तो कम से कम संडे हो, या फिर ये है कि फर्रुख भाई से इंशाल्लाह हम लोग, चूँकि उसके जिम्मेदार जो है हमारे इरफान एजाज सिद्दीकी साहब हैं और बहुत अच्छे तरीके से उसकी तरतीब दिए गए, हर एतबार से हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि हमारा बच्चा किसी भी फील्ड में किसी भी मैदान में पीछे ना रहे। ये स्पोर्ट्स सेंटर भी जो हम लोगों ने कायम किया है वो सिर्फ बच्चों के हेल्थ के लिए भी नहीं कायम किया, बल्कि हेल्थ के साथ साथ उनके करियर के लिए भी कायम किया। एक बच्चा अगर हाफिज़ कुरान होगा और वो इस तरह के स्पोर्ट्स में अगर जुड़ा रहेगा और उसको गोल्ड मेडल और ये सब चीज़ें अगर मिलती रहेंगी इंशाल्लाह, तो आगे की पढ़ाई के लिए स्कॉलरशिप के भी बहुत सारे ज़राए हैं, नौकरी के भी बहुत सारे ज़राए हैं। इसी तरीके से खुद अगर मार्शल आर्ट सीखकर ब्लैक बेल्ट हो गया तो वो खुद भी ऐसे ही क्लबों के अंदर इंशाल्लाह मास्टर बन सकता है, और इज्जत वाली रोज़ी रोटी भी वो कमा सकता है इंशाल्लाह, समझ रहे हैं। इस वजह से ये करियर बेस्ड भी है, और अल्हम्दुलिल्लाह जो इदारे यहाँ काम कर रहे हैं, जिन इदारों से हमने कोलैबोरेट किया है, वो ओलंपिक एसोसिएशन से जुड़े हुए हैं, नेशनल स्टेट लेवल, नेशनल लेवल और इंटरनेशनल लेवल से जुड़े हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो वक्त के साथ साथ इंशाल्लाह वो चीज़ें की जाएंगी। ये बातें आप हजरात के सामने रखनी थी, अल्लाह तबारक व तआला से उम्मीद है कि इंशाल्लाह इन बातों में जो मुफीद बातें हुई उनको आप दिल के कानों से अपने दिलो दिमाग में बिठाएंगे इंशाल्लाह, उस पर अमल करने की कोशिश करेंगे। जो लोग नहीं आए वो आपके अगर करीबी हो, दोस्त हो, रिश्तेदार हो, तो उन तक पहुँचाने की कोशिश भी करेंगे इंशाल्लाह, और इसके बाद अब रिज़ल्ट का जो सिलसिला रहेगा इंशाल्लाह, तो ये हजरात यहाँ पे बैठे हुए हैं जो लेडीज़ पाक वाले हैं, वो जनाब हजरत कारी हाफिज़ व कारी हबीबुल्लाह साहब दावत बरकातुहुल आलिया से साइन करके इनसे रिसीव कर लें, और जो हजरात तौसिया सेंटर में है इंशाल्लाह तो वो हजरात जनाब हाफिज़ कारी फैज नौमानी साहब से दावत बरकातुहुल आलिया से रिसीव कर लें इंशाल्लाह। ये 2 दिन अपने पास रखें, छुट्टी का दिन है इंशाल्लाह शनिचर और इतवार, सोमवार को फिर इसी तरीके से इज्जत और आबरू इसकी महफूज रखते हुए बगैर किसी स्क्रैच और मोड़े उड़े में वापस फिर इदारे को कर दीजिएगा, ताकि ये आगे के इम्तहानों में इंशाल्लाह इसमें मज़ीद नंबरात इसमें शामिल किए जाएँ। कुछ बात और कह रही है स्पोर्ट्स के हवाले से, कुछ कहना है आपको फरूख भाई? कुछ नहीं है, चलिए जज़ाकल्लाह खैर। एक मुख्तसर सी दुआ कर लेते हैं इंशाल्लाह, उसके बाद आप हज़रात रिज़ल्ट लेकर फारिग हैं। चाय वगैरह का इंतज़ाम किया है क्या कुछ आपने?